मैं किसी की सांसें चलाता हूं पर ये लीकेज करंट मेरे सेंसर्स को कंफ्यूज कर रहा है। अगर मेरी रीडिंग गलत हुई तो मरीज की जान खतरे में पड़ जाएगी। घबराओ मत वेंटिलेटर दोस्त, मैं हूं इंसॉल्वेबल एथिरिंग। मैं हर एक में सोख लूंगी ताकि तुम्हारी रिपोर्टिंग 100% एक्यूरेट रहे। घबराओ मत वेंटिलेटर दोस्त, मैं हूं इंसॉल्वेबल एथिरिंग। मैं हर एक में सोख लूंगी ताकि तुम्हारी रिपोर्टिंग 100% एक्यूरेट रहे। हॉस्पिटल्स में हमारा सिस्टम लो रेजिस्टेंस बनाए रखता है ताकि हाई एंड मशीन्स कभी फेल ना हो, क्योंकि यहाँ हर एक सेकंड एक्टिव। हॉस्पिटल्स और आईसीयू की सेफ्टी के लिए कॉल इंसॉल्व। और आईसीयू की सेफ्टी के लिए कॉल इंसॉल्व 29862।